आमर एसटीएफ ओडिशा पुलिस तरफ ऑपरेशन वज्र ऑपरेशन प्रहार एवं जारी रही निशा बेपारी और निशा बेपार विरुद्ध रे आमर कार्यानुष्ठान एसटीएफ और जिला पुलिस मिलित उद्यम एवं चली गतकाली एसटीएफ तरफ धौली इलाकार चढ़ऊ कर दुईज निशा बेपारी को गिरफ्त कराई जहाँ पाखर कमर्शियल क्वांटिटी ब्राउन सुगर 264 ग्राम जबत कर गिरफ्त कर आज कोर्ट चालान कर ओडिशा पुलिस और एसटीएफ जो मिलित उद्यम जारी रही निशा बेपारी और निशा विरुद्ध रे अद्यावधि सारा ओडिशा रे 14 केजी ब्राउन सुगर जबत कराई जो थे 524 जन ब्राउन सुगर बेपारी को गिरफ्त कर कोर्ट चालान कर गंजेई अद्यावधि 1877 क्विंटाल सारा ओडिशा रे जबत होती जो थे 1641 जन गंजेई निशा बिक्री करुवा व्यक्ति को गिरफ्त कराई सेपरी आमर कप सिरप जो बिक्री होची 73,181 बोतल कप सिरप सारा ओडिशा रे जबत होती आउ ए प्रकार निशा बेपारी 181 जन को गिरफ्त करी कोर्ट चालान कराई अद्यावधि सबु प्रकार निशा जो माने बिक्री कर निशा बेपारी 2340 जन को अक्टोबर मास सुधा सारा ओडिशा रे गिरफ्त कर कोर्ट चालान कराई सर आगो नुआ वर्ष रही निशा माफिया विरोध में किभली नीति वर्तमान अवलंबन करा आमर जो जगार निशा बेपारी आमे गिरफ्त करूछु ब्राउन सुगर हो गंजेई हो कप सिरप हो किंबा अन्य कौन निशा द्रव्य तांकर आमे बैकवर्ड और फॉरवर्ड लिंकेज एस्टाब्लिश कर सारी जिला पुलिस को मध्य आमे से दायित्व देइछु जो जो माने इथरे सोर्स ऑफ प्रोक्योरमेंट आरंभ करी जो जगह को जाऊला समस्त को आइडेंटिफाई करी तांको विरुद्ध रे एनडीपीएस एक्ट अनुसार कार्यानुष्ठान करिया लगी अद्यावधि भुवनेश्वर कटक और आखपाख अंचल रे जो जो माने निशा बेपार करूचंदी तांको एसटीएफ तरफ चिन्हट करा जायछि आउ आगामी दिन रे जो जो माने एई प्रकार निशा द्रव्य बिक्री किंबा व्यवहार करुवा व्यक्ति मान को आमे चिन्हट करूछु तांको गिरफ्त कर कोर्ट चालान कर जो यूथ मास अच्छे मु अपील करी निशा बेपार करबा किंबा निशा निजे रखिबा और निशा सेवन करबा मध्य गोटे धर्तव्य अपराध एनडीपीएस एक्ट अनुसार जो माने निशा खाउचंती किंबा निशा निज पाखरे रखुचंती सेटा गोटे धर्तव्य अपराध और जो मान पाखर ये प्रकार मादक द्रव्य और निशा द्रव्य पुलिस जबत कर गिरफ्त कर निहाती भाव में आम कोर्ट चालान करूँ।